Hello viewers, today I am going to tell you about a python inheritance. Inheritance means child carry the property of their parent from the parent class. Inheritance allow us to define a class that inherits all the methods and property from another class. Parent class is the class being inherited from, also called base class. So the parent class is called the base class. Child class is the class that inherits from another class, also called a derived class. So the class which take the property is called child class, and class which give the property is called the parent class. Create a parent class. Any class can be parent class, so the syntax is the same as creating any other class. Create a class name person. Now I am creating a class, a parent class, that is name is person, with a property first name and last name. There are two property, first name and last name, and a print name method which print the property of the class. So write the syntax: class person, define init self f name and name. Init is the default function which is already by default activate. Self first name equals to f name, self last name equals to n name. Define print name self. Now here you are defining the print name as a method. Print self first name and self last name. Use the person class to create an object and then execute a print name method. And after defining, you send the property to the parent class by using x is equal to person Jatin Singh. Jatin is the first name and Singh is the last name. And x dot print name is the method through which we print the property which is defined in a class. So how I will do it, just see. When you define all these things and write as I told you, then run it. First of all, you have to save this and then run. You will get the first name and last name. Here I forgot to give the, you have to give the exclamation comment from here, and then here I am not passing that time Jatin and Singh, so do it. Save and run. This time it will give you a Jatin Singh, and it is passing this value to the parent class. So the Jatin Singh is the value which passes in F name and L name. Now the class student. Now we will create the class student. Here the create the child class. To create a class that is inherit the functionality from another class, send the parent class as a parameter when creating the child class. Ab child class jab hum banayenge to dekhenge kaise karenge. Create a class name student. Ab humne ek class banaya jo student naam se, which will inherit the property and methods from the person class. Person हमारा parent class है, वहाँ से हम उसकी property carry on करेंगे. Class student, अब bracket में क्या लिखेंगे? Person, because we are carrying the property from the person, and need not to define all those things which we have defined in a parent class, because we are passing the value through of the student class to parent class.
पेरेंट क्लास का बस रेफरेंस देना पड़ेगा. तो देन वी गिव द रेफरेंस ऑफ पेरेंट क्लास, देन इन स्टूडेंट वी पास द वैल्यू. हियर आई हैव रिटन अ पास बिकॉज देयर इज नो वैल्यू. आफ्टर दैट आई विल राइट यूज द पास कीवर्ड व्हेन यू डू नॉट वांट टू ऐड एनी अदर प्रॉपर्टी मेथड टू द क्लास. अगर हमें कोई वैल्यू नहीं पास करनी है तो पास दे देंगे, अदरवाइज हम वैल्यू देंगे. नाउ द स्टूडेंट क्लास हैज द सेम प्रॉपर्टी एंड मेथड एज द पर्सन क्लास. अब उसमें जब हमने इस तरह से लिखा तो स्टूडेंट में वही प्रॉपर्टी वही मेथड एक्टिवेट हो जाएगा और हमें पूरा फिर से नहीं लिखना पड़ेगा. तो इस तरह से अगर 1000 स्टूडेंट है तो नीड नॉट टू राइट एट 1000 टाइम. वी हैव टू पास ओनली द वैल्यू थ्रू पेरेंट क्लास. सो यूज द स्टूडेंट क्लास टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट एंड देन एग्जीक्यूट द प्रिंटिंग मेथड. तो वी आर क्रिएटिंग द ऑब्जेक्ट ऑफ क्लास स्टूडेंट क्लास टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट. अब किसके थ्रू ऑब्जेक्ट बन रहा है? पेरेंट्स के थ्रू. देन प्रिंट नेम मेथड और यूज कर रहे हैं प्रिंट करने के लिए किसको? प्रिंट नेम मेथड को. नाउ राइट एक्स इज इक्वल टू स्टूडेंट जतिन एंड सेम. नाउ वी आर पासिंग द वैल्यू इन पेरेंट क्लास जतिन सेम एंड प्रिंटिंग एक्स प्रिंट नेम. हाउ वी विल डू जस्ट सी. Here you have to write student person pass. Pass कर देंगे तो pass हो जाएगा, pass नहीं करेंगे तो विपिन सिंह print name. Pass नहीं करेंगे हम, है ना. एक बार इस तरह से भी run करके देख लेते हैं. देखिए विपिन सिंह will print there and value passed in a student through person. Person में जा करके print हो जाएगी. दोबारा हमें student में definition नहीं देनी पड़ेगी. Class student person define init self f name n name. अब init function अभी हमने बताया कि by default इसमें init function होता है. So far we have created a child class that inherit the property and method from its parents. We want to add the init function to the child class instead of the pass keyword. जब हमारा pass keyword ना use करके हम init function use करते हैं, because init function is called automatically every time the class is being used to create a new object. क्योंकि जैसे ही हम कोई नया ऑब्जेक्ट पेरेंट क्लास को यूज करके बनाते हैं तो वो इनिट फंक्शन को खुद ही कॉल कर लेता है. ये डिफॉल्ट फंक्शन होता है. ऐड द इनिट फंक्शन टू द स्टूडेंट क्लास. सो राइट द क्लास स्टूडेंट पर्सन डिफाइन इनिट सेल्फ एफ नेम एल नेम ऐड प्रॉपर्टी एक्सेट्रा. व्हेन यू ऐड द इनिट फंक्शन द चाइल्ड क्लास विल नो लॉन्गर इनहेरिट द पेरेंट इनिट फंक्शन. The child init function override the inheritance of the parent init function. To keep the inheritance of the parent init function, add a call to the parent's init function. How we will do? Just see. Class student person define init self f name l name person init person dot init self f name l name. अब पेरेंट क्लास पे ओवरराइट करें फिर से लिख देता है स्टूडेंट अपने वैल्यू को. उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि स्टूडेंट में डिफाइन तो करेंगे ही, साथ में पेरेंट्स का भी दे देंगे पेरेंट डॉट करके. नाउ वी हैव सक्सेसफुली एडेड द इनिट फंक्शन एंड कैप्ट द इनहेरिटेंस ऑफ द पेरेंट क्लास एंड वी आर रेडी टू एड फंक्शनैलिटी इन द इनिट फंक्शन. तो पेरेंट क्लास के वैल्यू को ओवरराइट ना करें, इसके लिए हमें दोनों को चाइल्ड क्लास में डिफाइन करना पड़ेगा. अब इसका एग्जांपल ये आया. स्टूडेंट पर्सन इनिट सेल्फ एफ नेम एल नेम सुपर इनिट अरे पेरेंट्स इनिट एफ नेम एल नेम होना चाहिए.
तो यहाँ पर वो ओवरराइड नहीं करेगा। अब नेक्स्ट क्या है, सुपर क्लास। अब व्हाट इज अ सुपर क्लास, सुपर फंक्शन। पाइथन आल्सो हैज अ सुपर फंक्शन दैट विल मेक अ चाइल्ड क्लास इनहेरिट ऑल द मेथड एंड प्रॉपर्टीज फ्रॉम इट पेरेंट्स। अब सुपर जो होता है क्या करता है, वो पेरेंट्स से सारी प्रॉपर्टी को इनहेरिट करता है। सुपर डॉट इन इट एफ नेम एलियन। By using the super function, you do not have to use the name of the parent's element. It will automatically inherit the method and property from its parents. By using super function, parent element को use करने की जरूरत नहीं होती। You do not have to use the name of the parent element. It will automatically inherit the method and property from its parents. अब पेरेंट लिखने की जरूरत नहीं होगी, पेरेंट क्या था, पर्सन था, उसकी जगह हमने सुपर लिख दिया। इसका एग्जांपल क्या है, ऐड प्रॉपर्टी कॉल्ड ग्रेजुएशन ईयर टू द स्टूडेंट क्लास। अब हम ये चाह रहे हैं कि स्पेशल प्रॉपर्टी जो स्टूडेंट की है वो हम स्टूडेंट क्लास में ऐड कर दें। तो उसके लिए हमने जब सुपर क्लास कहा तो उसकी प्रॉपर्टी बताने की जरूरत नहीं है और हम एक नई प्रॉपर्टी सेल्फ ग्रेजुएशन ईयर इक्वल्स टू 2019 को स्टूडेंट में ऐड करेंगे। मतलब हर स्टूडेंट अलग साल में आता है तो जिसकी जो साल होगा वो हमको ऐड करना है। और कॉमन प्रॉपर्टी क्या है, एफ नेम एल नेम। हर स्टूडेंट का एफ नेम एल नेम होता है लेकिन ज्वाइन करने का डेट डिफरेंट होता है। In this example below, the year 2019 should be a variable and pass into the student class. When creating a student object, to do so, add another parameter in the init function. अब उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक अलग parameter define करना पड़ेगा साल का। Add a year parameter and pass the correct year when creating an object. तो अब हमने लिखा क्लास स्टूडेंट पर्सन और डिफाइन यूनिट में लिख दिया सेल्फ एफ नेम एल नेम ईयर। और सुपर मीन्स क्या हुआ, पेरेंट फंक्शन हुआ। वहां पर क्या प्रॉपर्टी थी, एफ नेम और एल नेम, विच इज अ कॉमन प्रॉपर्टी ऑफ ऑल स्टूडेंट। बट द ईयर इज अ डिफरेंट स्पेसिफिक प्रॉपर्टी ऑफ द स्टूडेंट इन विच ईयर ही और शी ज्वाइंट द स्कूल। सेल्फ ग्रेजुएशन ईयर या सेल्फ ग्रेजुएशन ईयर कौन सा था उसका, ये उसका डिफरेंट होगा। नाउ राइट द स्टूडेंट आशीष अक्षत कॉमर, मतलब दो स्टूडेंट जो 2019 में ग्रेजुएशन करते हैं। तो वो कैसे होगा, यहाँ पे ये देखिए, सेल्फ एफ नेम एल नेम इनिट एफ नेम एल नेम। जब हमने सुपर कहा तो वो उसमें आ जाएगा लेकिन हमें साल के लिए प्रॉपर्टी को यूज करना पड़ेगा। तो प्रॉपर्टी डिफाइन करना पड़ेगा स्टूडेंट में, तो ईयर डिफाइन किया और हमने एक नई प्रॉपर्टी सेल्फ ग्रेजुएशन ईयर बनाया जिसमें ईयर को असाइन करेंगे। ईयर कुछ भी हो सकता है ना, यहाँ पे ईयर कुछ भी हो सकता है। अब हमने इसको दिया और फिर एक्स प्रिंट नेम किया। एक्स प्रिंट नेम कहाँ पे है, वो पेरेंट्स में है। तो डायरेक्ट वो क्या कर देगा, एक्स प्रिंट कर देगा आशीष और अक्षत और बाद में प्रिंट कर देगा प्रिंट एक्स ग्रेजुएशन ईयर। अब इसको हम रन करें और देखें कि क्या करेगा। ये देखिए आशीष अक्षत और किस साल में किया, 2020 में किया, ठीक। तो इस तरह से हम पेरेंट प्रॉपर्टी में एडिशनल प्रॉपर्टी को ऐड कर सकते हैं। किसके हेल्प से, सुपर की हेल्प से, सुपर की हेल्प से। हम सुपर यूज करके, हमें जरूरत नहीं हर बार पेरेंट्स की वैल्यू दे, सुपर देने से वो पेरेंट्स की ही वैल्यू लेगा। और जो भी क्लास पहले क्लास से ऊपर दूसरा क्लास होता है वो सुपर ही होता है। एक्स ग्रेजुएशन ईयर हो गया। अब आगे आया
एड मेथड, ये तो हो ही गया, एड मेथड कर दिया हम लोग ने एज स्टूडेंट आशीष, वो प्रिंट वाला मेथड गया। एड मेथड दूसरा अगर कुछ करना है हमें तो उसके लिए क्या करेंगे, अभी हमने क्या किया था, प्रिंट नेम किया था, पहला वाला क्या था, ये सेल्फ ग्रेजुएशन किया था। सेल्फ ग्रेजुएशन के बाद अब हमने एक दूसरा बनाया जिसका नाम है डिफाइन वेलकम। सेल्फ ग्रेजुएशन को असाइन करके और वैल्यू पास की थी तो प्रिंट नेम के वाले में उसने और प्रिंट सेल्फ ग्रेजुएशन में उसने उसको प्रिंट कर दिया था। अब डिफाइन वेलकम सेल्फ, अब एक हमने वेलकम मेथड ऐड किया, प्रिंट वेलकम सेल्फ फर्स्ट नेम सेल्फ लास्ट नेम टू द क्लास ऑफ सेल्फ ग्रेजुएशन। यह अब हमने जो वैल्यू असाइन की है नई उसको भी हम उसमें प्रिंट कर लेंगे। इफ़ यू ऐड अ मेथड इन अ चाइल्ड क्लास विद द सेम नेम एज अ फंक्शन इन अ पेरेंट क्लास द इनहेरिटेंस ऑफ द पेरेंट विल बी ओवरराइड। अगर सेम मेथड का नाम रख देंगे तो वो पेरेंट की वैल्यू को ओवरराइड कर देगा। कैसे कर रहा है इसको भी देख लेते हैं। सुपर इनिट सेल्फ ग्रेजुएशन, यहाँ पे डिफाइन किया वेलकम सेल्फ, प्रिंट वेलकम सेल्फ फर्स्ट नेम लास्ट नेम, इसको कैसे प्रिंट करेंगे देखते हैं। यहाँ पे एक्स स्टूडेंट जतिन सिंह डाला और साल डाला और एक्स वेलकम कर दिया तो एक्स वेलकम को एक्टिवेट हो जाएगा और प्रिंट हो जाएगा। तो इसको कैसे करें, ये देखिए वेलकम जतिन सिंह टू द क्लास ऑफ 2020 तो वेलकम प्रिंट हो जाएगा। Name is not defined. कहाँ पे लिखो, लास्ट नेम हो गया, फर्स्ट नेम हो गया, सेल्फ ग्रेजुएशन हो गया, कहीं पे नेम दिया है वो डिफाइन नहीं है, ये एस एक्स्ट्रा लग गया है ना। अब आगे बढ़ते हैं, आया पाइथन इंटरेटर। An iterator is an object that contains the countable number of the values. An iterator in an object that can be iterate upon, meaning that you can traverse through all the values. Iteration हमने पढ़ाया था for loop के समय कि one by one वो तब तक run करेगा जब तक कि last limit नहीं आ जाती है. Meaning that you can traverse through all the values. जहाँ तक की value आप define कर देंगे उन सबको वो रन करेगा। टेक्निकली इन पाइथन द इंटरेटर इज एन ऑब्जेक्ट विच इम्प्लीमेंट द इंटरेटर प्रोटोकॉल विच कंसिस्ट ऑफ मेथड इंटर एंड नेक्स्ट। अब ये मेथड यूज करता है इंटरेटेड वर्सेस इंटरेबल, लिस्ट टपल्स डायरेक्टरीज एंड सेट्स आर ऑल इंटरेबल ऑब्जेक्ट। जिसमें ढेर सारी वैल्यू होती है उसके लिए इंटरेटर यूज होता है, जैसे फॉर नेक्स्ट लूप यूज करके हम लोग ने किया था। दे आर इंटरेबल कंटेनर विच यू कैन गेट एन इंटरेटर फॉर्म। अब इंटरेटर फॉर्म से हम उसको यूज करेंगे। ऑल दीज ऑब्जेक्ट हैव इंटर मेथड विच इज यूज टू गेट एन इंटरेटर। इंटर मेथड यूज करके हम इंटरेटर को फाइंड आउट करेंगे। Return the iterator from tuple and print each value. अब now we are using my tuple apple banana cherry. My int it equals to inter multiple. अब उसने कहा कि कई चीजों को इंटरेट कर रहे हैं हम, कैसे करेंगे इसको देखते हैं। इसमें जाएंगे एप्पल बनाना चेरी है ना, इसको सेव किया और रन किया। देखिए
वन बाय वन उसने सारी वैल्यू ले ली। कैसे ली? इंटर से ली। इंटर माई आई टी में डाल दिया उसने, टपल की वैल्यू माई आई टी में डाली और प्रिंट करके नेक्स्ट कर। तो पहला एप्पल करेगा, फिर बनाना करेगा, फिर चेरी करेगा। फॉर प्रॉपर यूज ऑफ पाइथन यू मस्ट हैव लर्न मस्ट लर्न द सिंटैक्स ऑफ ऑल दीज थिंग्स एंड रिमेंबर इट, देन यू कैन एबल टू मेक अ प्रोग्राम। इवन स्ट्रिंग्स आर इंटरेबल ऑब्जेक्ट एंड कन्वर्टर एंड इंटरेटर। पाइथन स्कोप, स्कोप पहले भी बता चुके हैं, लोकल स्कोप एंड ग्लोबल स्कोप। अ वेरिएबल इज ओनली अवेलेबल फ्रॉम इनसाइड द रीजन इट इज क्रिएटेड, दिस इज कॉल्ड स्कोप। अ वेरिएबल क्रिएटेड इनसाइड द फंक्शन बिलोंग टू द लोकल स्कोप ऑफ दैट फंक्शन एंड कैन ओनली बी यूज इनसाइड दैट फंक्शन। जो फंक्शन के अंदर वैल्यू डिफाइन होती है वेरिएबल, वो लोकल स्कोप होती है, और जो फंक्शन के बाहर होती है वो ग्लोबल होती है। A variable created inside the function is available inside that function. और जब हम बाहर आ जाते हैं तो x की वैल्यू अगर कुछ दूसरी डिफाइन है तो वो दिखाने लगेगा, और अंदर जो वैल्यू my function की डिफाइन है वो दिखाएगा। कैसे दिखाएगा देख लीजिए इसको। अब इसको हम लोग सेव करके रन करेंगे। ये देखिए 300 दिखा रहा है, फंक्शन के अंदर x की वैल्यू 300 है। अब हम ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन करते हैं। फंक्शन इनसाइड द फंक्शन एज आई एक्सप्लेन्ड इन द एग्जांपल अबव, द वेरिएबल x इज नॉट अवेलेबल आउटसाइड ऑफ द फंक्शन बट इट इज अवेलेबल फॉर एनी फंक्शन इन साइड फंक्शन। तो किसी फंक्शन के अंदर तो फंक्शन की एक्स वैल्यू मिलेगी लेकिन फंक्शन के बाहर नहीं मिलेगी। तो माई फंक्शन एक्स इज इक्वल टू 300 डिफाइन माई इनर फंक्शन। फंक्शन के अंदर फंक्शन बनाया तो प्रिंट एक्स करेंगे तो भी 300 प्रिंट करेगा, ठीक है। तो माई इनर फंक्शन कॉल किया और माई फंक्शन भी कॉल किया तो दो बार प्रिंट हो जाएगा। कैसे प्रिंट होगा देखिए। दो फंक्शन हम लोगों ने डिफाइन किया, माई फंक्शन डिफाइन माई फंक्शन एक्स इज इक्वल टू 300 डिफाइन इनर फंक्शन प्रिंट एक्स माई इनर फंक्शन। अब इसको रन करेंगे। ये देखिए दो बार प्रिंट कर दिया उसने, चारी चारी बार दो बार प्रिंट कर दिया, ठीक है। इधर हम इसको रोक दे, एक ही बार प्रिंट कर रहा है। ठीक है, तो फंक्शन के अंदर फंक्शन को प्रिंट कर देगा। नेक्स्ट आया ग्लोबल स्कोप। ग्लोबल स्कोप वेरिएबल क्रिएटेड इन द मेन बॉडी ऑफ द पाइथन कोड इज अ ग्लोबल वेरिएबल एंड बिलोंग्स टू द ग्लोबल स्कोप। ग्लोबल वेरिएबल आर अवेलेबल फॉर फ्रॉम विद इन एनी स्कोप ग्लोबल एंड लोकल। जो ग्लोबल हम डिफाइन कर देंगे तो वो लोकल में भी यूज हो सकता है, है ना। अ वेरिएबल क्रिएटेड आउटसाइड ऑफ फंक्शन इज अ ग्लोबल एंड कैन बी यूज्ड एनीवेयर। तो ग्लोबल फंक्शन डिफाइन करने में बहुत केयरफुल होना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं फंक्शन के अंदर किसी और पर्पस से वही सेम वेरिएबल यूज है तो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। कैसे कर सकता है इसको देखते हैं। क्योंकि हम बाहर यूज कर रहे हैं और वो अंदर भी यूज हो रहा है, तो जब हम इसको यूज करेंगे तो वो प्रॉब्लम भी कर सकता है। ये देखिए ट्रैक एरर आ जाएगी इसमें, है ना।
और अंदर 300 करेगा। तीसरी बार कर रहा है ना, तो 300 उसने कर दिया ग्लोबल वेरिएबल को। अगर इसको हम रोक दे, दो बार यहाँ पे हो रहा है ना, यहाँ पे ये यह देखिए x बाहर है ना, तो प्रिंट x जब आप करिएगा तो एक बार देखो, एक बार प्रिंट x यहाँ दीजिएगा तो माई फंक्शन करा और फिर प्रिंट x करा तो वो 300 कर देगा। इसको अगर हम रोक दें तो समझ में आ जाएगा कि दो बार हो रहा है अल्टर f s। नहीं ले जाएगा, तीन बार हो रहा है ना, तो तीन बार होना चाहिए। ये देख लीजिए इसमें तीन बार हो रहा है, ये देखिए तीन बार हो रहा है। ठीक है, हम नेक्स्ट आया, थोड़ा ही से बचा नेमिंग वेरिएबल। इफ यू ऑपरेट विद द सेम वेरिएबल नेम इनसाइड एंड आउटसाइड ऑफ फंक्शन, पाइथन विल ट्रीट देम एज अ टू सेपरेट वेरिएबल, वन अवेलेबल इन अ ग्लोबल स्कोप एंड वन अवेलेबल इन द लोकल स्कोप इनसाइड द फंक्शन। The function will print the local x and then code will print the global x. The x is equal to 300 x is, अब देखिए दो वैल्यू दे दिया ना, अब समझ में आ जाएगा। इसको यहाँ से उठा करके वहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर दे देंगे। ठीक है, ये r गड़बड़ कर रहा है। ठीक, अब इसको सेव करते हैं। ये देखिए 200 भी कर दिया और 300 भी कर दिया है ना। तो x की सेम नेम है लेकिन वैल्यू दो प्रिंट कर रहा है। ठीक है, पहले 200 करेगा क्योंकि प्रिंट x आया पहले, और फिर प्रिंट x बाहर से किया जब फंक्शन के, तो माई फंक्शन जब कॉल हुआ तब 200 प्रिंट हुआ, जब प्रिंट एक्स कॉल हुआ तो 300 प्रिंट हुआ। ना कंफ्यूज नहीं होगा ना तो फिर नहीं आएगा। ग्लोबल कीवर्ड, इफ यू नीड टू क्रिएट अ ग्लोबल वेरिएबल बट आर स्टक इन अ लोकल वेरिएबल, यू कैन यूज अ ग्लोबल कीवर्ड। अब इन दोनों में फर्क क्या है और क्या प्रॉब्लम हो सकती है, उससे बचने के लिए हम लोग ग्लोबल कीवर्ड यूज करेंगे। एग्जाम्पल, इफ यू यूज अ ग्लोबल कीवर्ड द वेरिएबल बिलोंग्स टू द ग्लोबल स्कोप, डिफाइन माई फंक्शन ग्लोबल एक्स, एक्स इज इक्वल टू 300, माई फंक्शन। अब जब कॉल करेंगे तो हमेशा एक्स की वैल्यू ग्लोबल ही रहेगी। ऑल्सो यूज अ ग्लोबल कीवर्ड इफ यू वॉन्ट टू मेक अ चेंज टू ग्लोबल वेरिएबल इन साइड अ फंक्शन। अब इन साइड फंक्शन अगर ग्लोबल करना तो इन साइड फंक्शन ग्लोबल लेना पड़ेगा। तो इस तरह से इसको रन करके देख लीजिए। जब इनसाइड दे देंगे और कॉल करेंगे प्रिंट एक्स तो 200 प्रिंट होगा। ये देखिए नीचे आ गया 200। नीचे 200 आ गया। ठीक है, सो टुडे इट इज ऑल। Tomorrow I will teach a Python module. Thank you viewers. If you like it, please share and subscribe.